बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज के एपिसोड में आपको खुशामदीद है। अल्हम्दुलिल्लाह आज जुमे का दिन है, बहुत ही बाबरकत दिन है और आप भी इस दिन में बहुत दुआएं वगैरह किया करें। शाबान का भी बहुत मुक़द्दस महीना चल रहा है। आज मैं आपको एक ऐसी चीज़ बता रही हूँ जिसकी वजह से आपकी बहुत सी मुश्किलें ईजी हो जाएंगी और आप मुझे दुआओं में याद रखेंगे। आजकल फ्लू और वायरल इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा चले हुए हैं, तो मेरे दिमाग में आया कि शायद मेरी ये रेसिपी किसी के लिए बहुत ज़्यादा कामयाब हो जाए। तो मुझे भी ये पता बताया था किसी ने। देखिए, इस पे हमने पहले पानी लिया, उसमें हमने दालचीनी के टुकड़े लिए, लौंगे ली, लेमन आप चाहें तो खाली छील के डाल दें या पूरे लेमन इस तरह आधा काट के डाल दें। अदरक का आपने एक टुकड़ा लेना है और इसके अलावा आपने इसके अंदर जो है वो ये 4 चीज़ों के बाद इनको थोड़ी देर के लिए पकने देना है। लौंग, दालचीनी, लेमन और ये अदरक का टुकड़ा। अब आपको मैं दिखा दूं कि इसके अंदर मैंने अदरक जो है ना वो ये देखें, ये मैंने इसमें अदरक भी आपको साफ नज़र आ रही है। अदरक है, ये तमाम चीज़ें मैंने पका ली इसके अंदर रख के। इसको हमने थोड़ा सा खोल देना है, बहुत जल्दी बनती है। और आजकल व्यूअर्स मसला ये है कि मेडिसिन भी जो है ना ज़्यादा प्रॉपर नहीं आती, थोड़ा सा उनमें भी मसला चल रहा है, तो बच्चे बहुत परेशान हैं, बड़े सबकी महंगाई भी है, क्या करें। तो ये एक ऐसी रेमेडी है जो आपको ना अब बहुत फ़ायदा देगी। खांसी में या ख़ास तौर पे ब्रोंकाइटिस में, एस्मा प्रॉब्लम में और इसके अलावा निमोनिया में, ठंड लग गई हो उसमें, सब में आपको ये बहुत फ़ायदा करेगी और आपके बहुत काम आएगी। तो आप इसको देखें कितने अच्छे तरीके से आप इसको बना रहे, कोई मसला भी नहीं है, जल्दी बन जाएगी। इसको आप खौलाने दें पानी को, क्योंकि ठंडे पानी में एक खौल आए, ये नहीं कि आप इसको बहुत ज़्यादा पका रहे, वरना इसका असर सारा बेकार हो जाएगा। इसको थोड़ा सा पकाएं। अब देखें, आपको नज़र आ रहा होगा कि थोड़ा सा ये बॉयल इसमें आ रहा है। इसमें जब ये बन जाएगा तो हम इसमें शहद डालेंगे। शहद डालने से जो है ना वो इसका इफेक्ट दुगना हो जाएगा, क्योंकि कलाम पाक में जिस चीज़ों का जिक्र है उनके इस्तेमाल से तो आपको सोचेंगे कितनी शफा होगी। और इसीलिए हमें चाहिए कि हम कलाम पाक पढ़ें, सब्र और उसको समझें, अपने रब को, मालिक को राज़ी करने की कोशिश करें। मिनट का पता नहीं है कब क्या हो जाए। ये इम्तिहान, ये पर्चा 3 घंटे का नहीं है, इसका तो कुछ पता ही नहीं है कि अभी ख़त्म हो जाए या बाद में। अल्लाह हम सबको ज़िंदगी तंदुरुस्ती दे। आप ये देखें, अब इसमें खौल आ गया। अब हम इसको निकाल लेते हैं। कितनी जल्दी से ये इजीली बन गया है। बस इसको थोड़ा सा पका लें, चाहें तो अब चूल्हा बंद कर दें और अब इसके अंदर आप डाल दीजिएगा थोड़ा सा शहद। मैंने स्टोव बंद कर दिया और अब मैं इसको हल्का सा ठंडा करूँगी। ये देखिए बॉयल हो गया ये, और अब मैं इसके अंदर शहद डालूँगी। पहले से कप में निकाल लेती हूँ, फिर इसमें शहद डालूँगी। देखिए, अब मैंने इसमें कप में निकाल लिया है। अब मैं इसमें शहद डाल रही हूँ और ये शहद आपके पास घर में जो भी हो आप उसको यूज़ कर सकते हैं, कि ख़ास नहीं है कि ये शहद यूज़ करना है या वो नहीं करना। अब ये देखें, चाहें तो थोड़ा सा इसमें नमक भी डाल लें, उससे और फ़ायदा होगा गले में। मैं डाल लेती हूँ नमक थोड़ा सा। ये देखिए, ये रेडी है तकरीबन, और कितनी जल्दी तैयार है। अब बड़ी बड़ी दवाइयों से फ़ायदा नहीं हो रहा है आजकल लोगों को, ये जो है ना आपको फ़ायदा करेगा इंशाल्लाह ताला। हमें भी दुआ में याद रखिएगा। हमने आपके लिए बहुत ही ज़्यादा कोशिश की है, मेहनत की है। ये सारी रेसिपीज़ आपको डेडिकेट हैं, आप सब व्यूअर्स के लिए तोहफ़ा है मेरी तरफ से। आप ज़िंदगी भर इनसे फ़ायदा उठाएँगे इंशाल्लाह ताला। और ये देखें, ये हमारा शहद से मिक्स हो गया है। अब इसमें थोड़ा सा आप चाहें तो नमक डाल लें। उम्मीद है आपको ये बहुत ही रेसिपी पसंद आई होगी और ये बहुत इजी टॉनिक है जो आप घर में बना सकते हैं। खांसी, फ्लू, वायरल जो गला, मतलब बिल्कुल सांस वास, एस्मा प्रॉब्लम्स हैं। उम्मीद है आपको ये पसंद आएगी। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।